السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما. معزز و محترم سامعین و سامعات، طلبہ و طالبات، تمام لوگوں کا، آپ تمام ہی لوگوں کا میں اس پروگرام میں استقبال کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ رب کریم جس طرح ہم نے اخلاص نیت کے ساتھ اللہ کی رضا جوئی کے لیے، آخرت کی تیاری کے لیے اس اہم موضوع کو اپنے آرام اور سکون اور اسی طرح سے قیلولہ کے وقت میں منتخب کیا ہے اور چنا ہے، رب کریم ہمیں اس موضوع کو صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما. آج کا جو یہ درس ہے، یہ درس نمبر 7 ہے، یہ 7ویں مجلس ہے. الحمدللہ اس سے پہلے ہم لوگوں نے 6 مجلسیں اٹینڈ کی ہیں اور 6 پروگرام ہو چکے ہیں اس موضوع سے متعلق، اور وہ کتاب کا سلسلہ ابھی چل رہا ہے الحمدللہ قبر سے حشر تک. تو ہم آج کچھ سوالات پہلے لیں گے گزشتہ درس سے متعلق، اور اس کے بعد ہم پھر کتاب کی عبارت کو پڑھیں گے. سب سے پہلا سوال یہ ہے آج کے درس میں، جو اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں اسی کا خلاصہ ہے. وہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کس نے کھودی، اور اس قبر کو کھودتے وقت انہیں کیا محسوس ہوا؟ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر سے متعلق میں نے جواب بھی تحریر کر دیا اس میں کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کھودنے والے صحابی کا نام ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور انہیں محسوس یہ ہوا کہ اللہ کی قسم، انہوں نے کہا اللہ کی قسم مجھے اس وقت اس قبر سے مشک کی خوشبو آ رہی ہے. جو حدیث میں ہم نے پڑھا تھا کہ جنتی آدمی جب ہوتا ہے، نیک آدمی، تو فرشتے جنت کا کفن لے کر کے آتے ہیں اور اس سے بہت بہترین خوشبو آتی ہے، تو اس کو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا اور کہا کہ اللہ کی قسم مجھے اس قبر سے مشک کی خوشبو آ رہی ہے. تو یہ تھا پہلا سوال گزشتہ درس سے متعلق، سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی قبر کس نے کھودی، ان کا نام کیا ہے، اور کھودتے وقت انہیں کیا محسوس ہوا؟ تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کھودنے والے صحابی کا نام ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور انہیں محسوس یہ ہوا کہ اس قبر سے مشک کی خوشبو آ رہی ہے، اور یہ کوئی عقل سے محال چیز نہیں ہے. کبھی کبھار اللہ تعالیٰ عذاب قبر کی کچھ چیزیں یا ثواب قبر کی کچھ چیزیں لوگوں کو دکھایا سنا دیتا ہے بطور عبرت کے لیے، لیکن یہ عام چیز نہیں ہے، یہ بہت ہی کم ہوتی ہے ایسی چیز. لیکن ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو محسوس کیا تو بیان کیا. اس میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اس خوشبو کو محسوس کیا، اس میں سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عزت افزائی ہے اور ان کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. اس سے آج کے درس کے لیے، آج کے درس کا پہلا دوسرا سوال ہے: برزخ میں نماز چھوڑ کر سونے اور قبر اور قرآن پڑھ کر فراموش کرنے والے کو کیا سزا ملتی ہے؟ یہ عذاب ہم نے بار بار سنا ہے اس سے پہلے درس میں کہ ایک شخص لیٹا ہوا ہے اور دوسرا شخص اس کے پاس بہت بھاری پتھر لے کر کھڑا ہے اور اس کے سر کو کچلتا ہے، پھر پتھر اٹھاتا ہے، سر صحیح ہو جاتا ہے. جو یہی عذاب نماز فرض جو ہے چھوڑ کر سونے والے، فرض نماز چھوڑ کر سونے والوں کو ہوتا ہے، اور اسی طرح سے قرآن پڑھ کر اسے فراموش کرنے والوں کو بھی یہی سزا ملتی ہے برزخ کے اندر. سوال نمبر 3: برزخ میں سماج میں جھوٹی باتیں اور لوگوں پر جھوٹے الزامات کی تشہیر کرنے والوں کو کیا عذاب ہوتا ہے؟ اور یہ عذاب ہم سن رہے ہیں اس لیے تاکہ ہم اس گناہ سے بچ سکیں، جھوٹی بات نہ بولیں، کسی پر جھوٹا الزام نہ لگائیں، الزام تراشی کرتے ہوئے ڈر اور خوف محسوس کریں کہ یہ عذاب ہوگا، اس طرح سے ہمیں تکلیف ہوگی برزخ میں. تو برزخ، سوال نمبر 3:
बरजख में समाज में झूठी बातें और लोगों पर झूठे इल्जामात की तशहीर करने वालों को अजाब क्या होता है, इसको भी आपने सुन लिया है। और वो ये कि एक आदमी जो है लेटा हुआ है और एक दूसरे आदमी के हाथ में खंजर है और वो आदमी जाता है और उसके जो है गलफड़े को फाड़ता है, फिर उसकी नाक को, फिर उसी तरह से उसकी आंख को गुद्दी तक चीरता है, फिर जब वो सही हो जाता है फिर दोबारा दूसरी तरफ चीरता है। तो ये अजाब है और इस अजाब का तस्करा इससे पहले रवायत जो पड़ी है उससे हो चुका है। सवाल नंबर 4, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनाकार मर्दों और औरतों को बरज़ख में किस दर्दनाक अजाब में मुब्तला देखा? ये सवाल नंबर 4 है। और इस सवाल को समझते हुए हमें ये भी सोचना चाहिए कि सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के यहाँ कभी कभार किसी किसी अगर कोई गुनाह हुआ या कभी किसी से जिना का इरतकाब हुआ तो किस तरह से वो अल्लाह के अजाब से डर गए और किस तरह से जा करके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रोने लगे और कहने लगे, तहिरनी या रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल हमें पाक कर दीजिए। बशरी तकाजे के तहत अगर कभी किसी से शाज़ो नादिर वाकया हुआ भी तो ये अजाब सोच करके उन्होंने अपने आप को पाक करा लिया ताकि आखरत में अजाब ना हो। वो अजाब कौन सा था? एक तन्नूर जल रहा है, उसमें आग भड़क रही है और उसमें नंगे मर्द भी हैं और नंगी औरतें भी हैं। आग जब ऊपर आती है तो आग उसके साथ ऊपर आ जाते हैं, नीचे जाती तो नीचे चले जाते हैं और सब चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं, आहो भुका कर रहे हैं, सारे के सारे बहुत ही सख्त और दर्दनाक अजाब उनको हो रहा है। जैसे दुनिया के अंदर उन्होंने जो है अपने ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए गुनाह किया था उसी तरह खतरनाक अजाब भी होगा। तो ये अजाब बयान किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में। ख्वाब जो देखा था वो ये कि तन्नूर जल रहा है और उसमें आग भड़क रही है और उसमें नंगे बदन मर्दों को और नंगे बदन औरतों को बगैर किसी पर्दे के डाल दिया गया है और उसमें उनको अजाब दिया जा रहा है। 5वां सवाल ये है, इससे पहले दर से मुतालिक, सूद खोर को बरजख में क्या अजाब होगा? सूद खोर, जो लोग सूद खोरी करते हैं, सूद खाते हैं, इंटरेस्ट खाते हैं, तो उनको अजाब क्या होता है? इससे पहले जिक्र हो चुका है कि एक आदमी नहर है और उसमें नहर में तैर रहा है और वो नहर का पानी खून जैसा लाल है और जब किनारे आता है तो किनारे खड़ा हुआ शख्स एक पत्थर बड़ा सा उसके मुंह में डाल देता है। सवाल नंबर 5, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में जहन्नम के दारोगा को किस हाल में दिखाया गया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में जहन्नम के दारोगा को बिल्कुल रिहाएं थी, बदसूरत और काले कलूटे शक्ल में दिखाया गया, जो आग जल रही है उस आग को जगह जगह जाकर के वो पढ़ाता है और उसको रोशन करता है और आग के जो है तपिश में ज्यादती पैदा करने की कोशिश करता है। उसके बाद सवाल है, 7 नंबर का सवाल गालिबन है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को किस हालत में देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में और उनके आसपास कौन थे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहुत ही लंबे और तवीलुल कामत शक्ल में देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और उनके आसपास वो छोटे बच्चे थे जो बचपन में फौत हो गए थे, वो छोटे बच्चे जो बुलूगत से पहले फौत हो गए थे। सवाल नंबर 8, अगर हम आखिरत में अपने चेहरों को खूबसूरत देखना चाहते हैं तो हमें अपनी दुनियावी जिंदगी में किन चीजों की इसलाह करनी चाहिए? अगर हम चाहते हैं कि हमारा चेहरा, जैसे कि आपने हदीस में सुना था कि कुछ लोगों के चेहरे जो है काले थे, आधा आधा हिस्सा काला था और आधा हिस्सा खूबसूरत था, तो अगर हम आखिरत में अपने चेहरों को खूबसूरत देखना चाहते हैं तो हमें अपने अमल की और अपने ईमान की, दोनों की, यानी अपने अमल की और ईमान की, दिल और अमल दोनों की इसलाह करनी चाहिए, हमारा दिल भी साफ हो, हमारे अमल भी दुरुस्त हो जाएं। इसकी दलील वही रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब पूछा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा कि वो कौन लोग थे जिनका आधा जिस्म खूबसूरत और आधा बदसूरत था, तो फरिश्तों ने जवाब दिया, व अमल कौम الذين كان اشطر منهم حسنا, और वो लोग जिनका आधा जिस्म बहुत ज्यादा खूबसूरत था और आधा बदसूरत था, ये लोग वो थे जिन्होंने अमल अच्छे भी किए थे और बुरे अमल भी किए थे। तो इससे पता चलता है कि नेक आमाल की वजह से इंसान का चेहरा बरजख में या कयामत में या आखरत में खूबसूरत होगा और बुरे आमाल की वजह से बदसूरत होगा। तो ये सवालात का सिलसिला अब यहीं पे ख़त्म होता है। अब हम आप किताब की इबारत पढ़ते हैं और उसमें सबसे पहली इबारत ये है, साहिब किताब फरमाते हैं, अजाब बरजख की तसरीह बुखारी की एक दूसरी रवायत से होती है। अजाब बरजख की वजाहत इन इसकी तसरीह बुखारी की एक दूसरी रवायत से होती है। उस रवायत में इस तरह मशहूर है कि वो आदमी जिसका जबड़ा फाड़ा जा रहा था, ये वो झूठा शख्स था जो झूठी बातें बयान करता था, लोग उन्हें सुनते और बयान करते, यहाँ तक कि वो इधर उधर अतराफ व जवानिब में यानी किनारे इधर उधर के इलाकों में फैल जाती थी।
जो आपने देखा यही अजाब कयामत तक दिया जाएगा। और वो आदमी जिसका सर कुचला जा रहा था, ये वो शख्स है जिसने कुरान मजीद की तालीम हासिल की, फिर वो शब में गाफिल होकर सो गया और दिन में भी उस पर अमल न किया, यानी उसको ना दोहराया और ना उस पर अमल किया, और ये अजाब उसे कयामत तक दिया जाएगा। सही बुखारी हदीस नंबर 1386। उसके बाद की इबारत है, उसमें अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, वो बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मेरे परवरदिगार ने मुझे मेराज से सरफराज फरमाया तो मैं ऐसे लोगों के पास से गुजरा जिनके नाखून तांबे के थे और वो अपने नाखूनों से अपने चेहरों और सीनों को नोच खसोट रहे थे। मैंने जिब्रील से पूछा ये कौन लोग हैं, उन्होंने कहा ये वो लोग हैं जो दुनिया में लोगों का गोश्त खाते थे, यानी लोगों की गीबत करते थे और उनकी इज्जत और आबरू के दर पे रहते थे। ये मुसनद अहमद की 13340 नंबर की रवायत है। अज़ाबे बरज़ख के मुताल्लिक, अज़ाबे बरज़ख के बारे में उलमा के अक़वाल। अब यहाँ से साहिब किताब ने एक नज़रिया पेश किया है कि बरज़ख का जो अजाब होता है, यानी मरने के बाद जो कब्र वगैरह में अजाब होता है, हिसाब या इसी तरह से सवाल जवाब होता है, ये सारे अजाब जो होते हैं इससे मुताल्लिक उलमा के क्या अक़वाल हैं, उलमा का क्या कहना है कि बरज़ख में अजाब होता है या नहीं होता है, या अगर होता है तो उसको हम कैसे मानेंगे। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह फरमाते हैं, उम्मते मुहम्मदिया के सलफ सालेहीन और अइम्मा का मसलक ये है कि जब आदमी मर जाता है तो उसे बरज़ख का अजाब झेलना पड़ता है, या वो राहत व सुकून में होता है, उस अजाब व नईम, नईम माने नेमत, अजाब और नेमत का एहसास उसकी रूह और बदन दोनों को होता है। रूह जिस्म से अलहदा होने के बाद, रूह जिस्म से अलहदा यानी अलग होने के बाद सुकून आराम या अजाब वो राह या अजाब में मुब्तला होती है। रूह जब कभी बदन से मुतालिक होती है तो उसके साथ जिस्म को भी सुकून आराम और अजाब का एहसास होता है। रूह जब कभी बदन से मुतालिक होती है, रूह का ताल्लुक बदन से होता है, तो उसके साथ जिस्म को भी सुकून आराम और अजाब का एहसास होता है। फिर जब कयामत बरपा होगी, जब कयामत कायम होगी, तो अरवाह, अरवाह में रूहें अपने जिस्मों में दाखिल कर दी जाएंगी और अल्लाह के दरबार में पेशी के लिए कब्रों से निकल खड़ी होंगी। ये शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने मजमू फतावा जिल्द नंबर 4 सफा नंबर 284 383 तक नकल किया है। तो बहरहाल ये जो है उनके किताब का हवाला है। और इमाम नवी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, अहले सुन्नत का मजहब है कि मुर्दा को कब्र में अजाब दिया जाता है। जब इंसान मर जाता है तो बज़ाहिर उसके जिस्म में जान बाकी नहीं, रूह बाकी नहीं होती है, लेकिन वो फिर बरज़खी जिंदगी में चला जाता है और कब्र में जब उसकी लाश को दफन कर दिया जाता है तो वहां पे अजाब का सिलसिला शुरू होता है। तो अजाब मिलता है या अल्लाह की रहमत या जन्नत की नेमतों में होता है। और किताबो सुन्नत इसकी मुआइद है, मुआइद माने ताईद करने वाली, सपोर्ट करने वाली, और किताबो सुन्नत में इसकी दलील मौजूद है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाता है, अन्नारुल उरदूना अलैहा गुदुवन व अशिया, उन पर आग सुबह शाम पेश की जाती है। आले फिरौन से मुतल्लिक कुरान में अल्लाह ने फरमाया, उन पर आग सुबह शाम पेश की जाती है। सही अहादीस जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी हैं और सहाबे इकराम की कसीर जमात ने मुख्तलिफ मकामात पर इनको बयान किया है और वो भी इस बात का सबूत है, और अकल भी इस बात से मानिया नहीं कि अल्लाह ताला जिस्म के किसी हिस्से में जिंदगी पैदा कर दे और उसे अजाब दे। जिस चीज को अकल बैद नहीं समझती और उसका पूरा सबूत किताब और सुन्नत से पूरी वजाहत से मिलता हो, उसका अकीदा रखना वाजिब है। ये साहब किताब ने ये जो है अहले सुन्नत उल जमात का नजरिया नकल किया है कि अहले सुन्नत उल जमात अजाब बरज़ख और इसी तरह से सवाब बरज़ख को मानते हैं। मरने के बाद जिस्म को रूह को अजाब होता है, अगर इंसान का अमल अच्छा है तो उसको सुकून भी मिलता है। अब आगे आपने फरमाया, जैसा कि हमने जिक्र किया है, अहले सुन्नत का मकसद अजाब कब्र का इस बात है, अहले सुन्नत अजाब कब्र को सवाब कब्र को मानते हैं, और खवारिज और अक्सर मुतजला और बाज मुर्जीन ने इस अकीदे की नफी की है।
खारिज, मुतजला और मुर्जिया, ये दो दो तीन फिरके हैं, इन लोगों ने कहा कि अजाब कब्र ये समझ में नहीं आता, क्योंकि ये दिखाई नहीं देता, महसूस नहीं होता, इसकी वजह से वो लोग कहते हैं अजाब कब्र कोई चीज नहीं है। आगे साहब किताब फरमाते हैं, मैयत के जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाना अजाब कब्र से मानिया नहीं है। यहाँ पे साहिब किताब ने एक बात बयान की है कि इंसान के जिस्म को अगर टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए, यानी किसी के एक्सीडेंट हो जाए या किसी के जिस्म को कीमा बना दिया जाए, रेजा रेजा कर दिया जाए, तो क्या उस पर भी यानी अजाब होगा, या इसी तरह से उसको जला दिया जाए, उसको राख कर दिया जाए? तो कहते हैं कि मैयत के जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाना अजाब कब्र से माने नहीं है। जैसा कि हम आम तौर पर मुशाहिदा करते हैं कि किसी को दरिंदा हड़प कर जाता है या समंदरी मछलियां निगल जाती हैं, अल्लाह ताला जैसे उन्हें कयामत के लिए जिंदा करने पर कादिर है, वैसे ही उनके हिसाब किताब या कब्र में सवाल जवाब पर भी कादिर है। आप अकीदा रखते हैं ना, आप मानते हैं, बड़ी अच्छी मिसाल साहिब किताब ने दी है। जैसे मिसाल के तौर से कोई शख्स है, उसको किसी अजदहे ने, बहुत बड़े सांप ने निगल लिया, या इसी तरह से कोई शख्स है, उसको किसी भेड़िए ने खा लिया, या जो है किसी दरिंदे ने फाड़ खाया, खत्म कर दिया उसके जिस्म को, सारी चीजों को और गोश्त गोश्त को, तो अब क्या उसको अजाब होगा कि नहीं होगा? तो इसको साहिब किताब ने समझाया है कि आप ऐसे शख्स के बारे में ये अकीदा जरूर रखते होगे कि अगर जो उसको किसी अजदहे ने निगल लिया, या किसी मछली ने निगल लिया, या किसी दरिंदे ने फाड़ खाया, चाहे उसकी हड्डी बची हो, गोश्त बचा हो कि ना बचा हो, कयामत के दिन अल्लाह ताला जब फरिश्ता अल्लाह के हुक्म से दूसरी बार सूर में फूंक मारेगा, तो सारे के सारे जिस्म और सारे के सारे जिस्मों को रूहों से मिला दिया जाएगा, रूहों को जिस्मों से मिला दिया जाएगा, जितने भी लोग मरे होंगे। तो साहिब किताब कहते हैं कि जिस तरह ये अकीदा आप मान रहे हो कि अगर किसी के जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए, किसी को रेजा रेजा कर दिया जाए, किसी को जला दिया जाए, तो अल्लाह ताला उसके जिंदा करने पर, उसको हिसाब लेने पर कादिर है कयामत के दिन। सब जब कयामत के दिन अल्लाह ताला इस पर कादिर है, तो फिर आप क्यों नहीं मानते हो कि अगर कोई शख्स डूब गया तो उसको भी अल्लाह ताला उसका भी सवाल जवाब कराता होगा, फरिश्तों को उसके पास भेजता होगा, उसको भी अजाब सवाब होता होगा? जब आप कयामत के दिन का मसला मानते हो कि कयामत के दिन कोई भी शख्स कितना भी अपने आप को खत्म कर ले, कहीं भी उसको जो है कीमा बनाकर खत्म कर दिया जाए, उसकी हड्डियों को और उसके गोश्त गोश्त को जला दिया जाए, फिर भी अल्लाह ताला कयामत के दिन अगर जिंदा करने पर कादिर है, तो इसी तरह बरज़खी जिंदगी में भी अल्लाह ताला उससे सवाल जवाब करने पर और उसको अजाब देने पर और इसी तरह से उसके गुनाहों की सजा देने पर कादिर है। तो ये साहिब किताब के कहने का मकसद मैंने वाज़ह तौर से बयान कर दिया कि मैयत के जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाना ये अजाब कब्र से माने नहीं है, अजाब कब्र से रुकावट नहीं है। जैसा कि हम आम तौर पर मुशाहिदा करते हैं कि किसी दरिंदा, किसी को दरिंदा हड़प कर जाता है, निगल लेता है, या समुद्री मछलियां निगल जाती हैं, अल्लाह ताला जैसे उन्हें कयामत के दिन जिंदा करेगा। आपका पीता ना कि कोई आदमी अगर डूब के मर गया आपके मोहल्ले में, गाँव में, हमारे मोहल्ले में, और उसकी लाश जो है समंदर में मिली ही नहीं, नदी में गिरा, डूबा और खत्म हो गया, उसकी लाश मिली ही नहीं, तो हमारा अकीदा है ना कि हमारा अकीदा कि अल्लाह ताला उसको कयामत के दिन जिंदा करेगा, अगर नेक अमल है तो जन्नत में जाएगा, बुरा अमल है तो दोज़ख में जाएगा, ये अकीदा है। अगर ये अकीदा आप मानते तो फिर बरज़ख को क्यों नहीं मानते? बरज़ख का भी अल्लाह ही मालिक है, बरज़ख में हिसाब और किताब और इसी तरह से सवाल जवाब पर और अजाब और सवाब पर और जिस सुकून और आराम और तकलीफ देने पर अल्लाह ही कादिर है, तो वो बरज़खी जिंदगी में भी अल्लाह ताला उसको जो है उससे सवाल जवाब कर सकता है और उसको अजाब कब्र से दो चार कर सकता है। अजाब कब्र, कब्र में अजाब नहीं होगा, अगर से कब्र में नहीं है, कहीं भी रहेगी उसकी रूह, तो उसको अजाब महसूस होगा। तो इसी को साहिब किताब कहना चाहते हैं कि जैसे उन्हें कयामत के लिए जिंदा करने पर कादिर है, बिल्कुल वैसे इस पर भी कादिर है कि वो जिस्म के किसी हिस्से में या तमाम हिस्सों में जिंदगी पैदा कर दे और फिर उसको तैयार करे, फिर मुनकर नकीर आए और सवाल उससे करें, और जवाब देगा तो कामयाब और नहीं जवाब देगा तो अजाब में तो गिरफ्तार हो जाएगा। कहते हैं कि जिस्म के किसी हिस्सा या तमाम हिस्सों में जिंदगी पैदा कर दे, चाहे उसे दरिंदा खाए या समुद्री मछलियां निकल जाए, हमारे दिल में ये शुबा हो सकता है कि हम कब्र में मैयत को हमेशा एक ही हालत में देखते हैं, तो किस तरह उससे सवाल किया जाता है या उठाकर बिठाया जाता है या उसे लोहे के हथौड़े से मारा जाता है, हालांकि उसके जिस्म पर कोई असर जाहिर नहीं होता। मैं तमाम तलबा से और तालिबा से मैं गुजारिश करता हूँ बहुत ही दिल की गहराई के साथ कि आप इस बात को जरा गौर से सुने और ये क्लास में अटेंड होकर के इसको समझने की कोशिश करें। आप वीडियो के इंतजार में ना रहें, अल्लाह के वास्ते यहाँ पे जो आपको बात समझ में आएगी वो बाद में आपको वो बात समझने में परेशानी हो जाएगी। ये बहुत अहम मसला है
और ये हमारे अकीदे का मसला, अगर हमारा अकीदा इससे मजबूत हो गया, ताजा हो गया, तो इंशाल्लाह हम कल ही आज ही बहुत सारे गुनाहों से तौबा कर लेंगे। सवाल ये किया है साहिब किताब ने, जो शुबा है वो ये कि हम कब्र में मईत को एक ही हालत में देखते, मिसाल के तौर से हमने किसी की कब्र को पुख्ता बना दिया और उसकी कब्र में हमने कुछ हिस्सा खोल दिया ताकि हम देखते रहे कि मईत के को हम उनकर नकीर उठाते हैं, कैसे बिठाते हैं, कैसे वो कब आएंगे, तो हम देखेंगे कि हमारे देखने के मुताबिक उसकी लाश बिल्कुल वैसे ही पड़ी हुई है, हमारे देखने के मुताबिक कब्र में उसकी लाश बिल्कुल वैसे ही पड़ी हुई है, और हम ना हम उनकर नकीर को देखते हैं, न मईत के उठकर बैठने को देखते हैं, न किसी सांप और बिच्छू को देखते हैं, न किसी अजाब को देखते हैं, ना किसी जन्नती बिस्तर को या दरवाजे को देखते, कोई भी चीज हमें वहां नजर नहीं आती। तो क्या अब हम इनकार कर देंगे कि अजाब कब्र बिल्कुल गलत है, या मईत के बारे में जो हदीस है कि सवाल करते हैं फरिश्ते वो गलत है? तो अगर हम इसको महसूस नहीं करते तो क्या करेंगे, इस शुबहे की वजह से क्या इनकार कर दिया जाएगा? तो इस सवाल के जवाब में साहिब किताब ने वजाहत की, उसको समझना जरूरी है। उस शुबहे का जवाब ये है कि ये चीज बिल्कुल मुमकिन है कि हमको वो चीज नजर ना आए, उसके जिस्म पर कोई असर जाहिर नहीं होता, उसके जिस्म को कोई बिठाता नहीं, उठाता नहीं, वहां कोई दूसरा फरिश्ता मुनकर नकीर दिखाई नहीं देता। तो कहते हैं ये चीज बिल्कुल मुमकिन है, अगरचे वो दिखाई ना दे लेकिन हमारे लिए मानना जरूरी है, वहां वो चीज होती है अगरचे दिखाई नहीं देती। इसकी मिसाल हमें रोजमर्रा के मामूल में भी मिलती है। मिसाल के तौर से सोने वाला लज्जत अलम का एहसास करता है। एक मिसाल मैं अपनी तरफ से, एक आदमी है सो रहा है और सोने के आलम में वो आवाज कर रहा है जोर जोर से, अब्बा हमको बचाओ, अब्बा हमको बचाओ, हमें बहुत ही खतरनाक जानवर दौड़ा रहा है, या हमें शेर दौड़ा रहा है, या हमें हाथी दौड़ा रहा है। वो ख्वाब में परेशान है और ख्वाब की आलम में वो आवाज निकालता है कि उसकी आवाज बाहर लोग महसूस करते हैं, तो उसको तसल्ली देते हैं, बेटे यहाँ पे कोई सांप नहीं है, यहाँ पे कोई हाथी नहीं है, यहाँ पे कोई दरिंदा नहीं है, तो क्या आप जो इनकार करोगे? वो आदमी जब बेदार होगा और अपनी सारी कैफियत को बयान करेगा तो क्या आप इनकार कर दोगे कि उसने नहीं देखा है? जाहिर सी बात है, उसने देखा होता है, उसने ख्वाब में महसूस किया होता है कि उसको कोई दौड़ा रहा है, उसको कोई मार रहा है, उसको कोई तकलीफ दे रहा है, उसको कोई सता रहा है, लेकिन वो चीज आपको नजर नहीं आती। लेकिन आपके उस बच्चे को या आपकी बीवी को या आपके वालिदैन को जो सो रहे होते हैं उनको नजर आती। कहते हैं कि सोने वाला लज्जत अलम का एहसास करता है, हालांकि जो वहां पे बेदार लोग बैठे हैं वो कुछ भी महसूस नहीं करते। सोने वाला बोलेगा मैंने फला चीज खाई भी, फला चीज देखी भी, फला की जो है मार को तकलीफ को महसूस भी किया, लेकिन आप उसको नहीं देख पाते हैं, फिर भी आप मान लेते हैं कि हाँ ये ख्वाब में इस तकलीफ से दो चार हुआ है, और वो अपने ख्वाब को बयान करके और रोता भी है, हाँ मैंने इस चीज को महसूस किया, ये हमें वो चीज मिली थी लेकिन हमारे हाथ से निकल गई। इसी तरह से बेदार आदमी जब लज्जत अलम की बात सुनता है, सोचता है, तो उससे उसका पूरा एहसास होता है। यहाँ पे एक मिसाल दिया कि एक सोने वाला आदमी है, वो सो रहा है, सोने के आलम में उसे कोई सुई चुभ रहा है तो चिल्ला रहा है, कोई उसको दौड़ा रहा है तो चिल्ला रहा है, कोई हाथी उसको जो है उसका पीछा किए हुए है तो वो दौड़ रहा है और हाँफता कांपता वो गिर पड़ता है, फिर वो परेशान होता है और ख्वाब के बाद वो अपनी कैफियत को बयान करता है, तो हम उसको मान लेते हैं कि हाँ इसने ख्वाब में एक चीज देखी होगी, इसने ख्वाब में इस चीज को महसूस किया होगा कि आदमी सच्चा झूठ नहीं बोलता। इसी तरह दूसरी मिसाल देते हैं कि दो आदमी दोनों बेदार हैं, यहाँ तो एक बेदार है और एक सो रहा है, तो सोने वाले की कैफियत को बेदार वाला शख्स जो जाग रहा है वो महसूस नहीं कर पा रहा है, लेकिन उसको मानना पड़ता है कि हाँ इसने ख्वाब में चीज देखी है और इसने महसूस किया है। दूसरी चीज कहते हैं कि दो आदमी है, दोनों बेदार हैं, वहां तो एक मिसाल थी सोने वाले की और बेदार की, जो बेदार है वो सोने वाले के बारे में नहीं जान पाता, यहाँ एक तरह दोनों आदमी बेदार हैं। बेदार आदमी जब लज्जत अलम की बात सोचता है, सुनता है, तो उसे उसका भरपूर एहसास होता है और उसके सामने बैठा हुआ शख्स उसे देख नहीं पाता। आप कितने लोगों को देखते होंगे कि कोई आदमी फोन कर रहा है, मोबाइल अपने कान में लगाए हुए है और हंस रहा है और खूब तेजी के साथ हंस रहा है, या ऐसे ही मोबाइल रख करके बगैर किसी कनेक्शन के, उसके पास कोई मोबाइल नहीं है, कोई चीज नहीं है, वो एक तरह से दिमागी टेंशन का शिकार है, या उसको कोई जो फिक्र दामनगीर है, वो रो रहा है और वो बहुत ज्यादा रो रहा है, अपने गम का इजहार कर रहा है, उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं और तकलीफ की वजह से वो परेशान है, निडर। तो इस शुबहे का जवाब साहिब किताब ने दिया कि ये चीज बिल्कुल मुमकिन है, इसकी मिसाल हमें रोजमर्रा के मामूल में भी मिलती है। सोने वाला लज्जत अलम का एहसास करता है हालांकि हम कुछ महसूस नहीं करते। इसी तरह बेदार आदमी जब लज्जत अलम की कोई बात सुनता है या सोचता है तो उसे उसका पूरा एहसास होता है, और
उसके सामने बैठा हुआ शख्स उसे देख नहीं पाता। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर के आते। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर के आते थे और हाजरीन को कुछ भी एहसास ना होता था, तो क्या हम इसका इनकार करेंगे? खुलासे कलाम ये कि ये बरज़ख का जो भी अजाब और सवाब है, ये गैबिया से इसका ताल्लुक है, ईमान बिल गैब से इसका ताल्लुक है, हमें यह सोच करके मानना है। अगर इतनी बात समझ में नहीं आती तो इतना याद रखें कि इसका ताल्लुक जो है, जिस तरह हम ख्वाब में बहुत सारी चीजों को देखते हैं और हमारे समाज सामने बैठने वाला शख्स जो बेदार है वो महसूस नहीं कर पाता, इसी तरह से हम उसको मान लेते हैं, तो ये ख्वाब की तरह भी इसको समझ सकते हैं, लेकिन हम इनकार नहीं कर सकते, बरज़ख के अजाब का और सवाब का इनकार नहीं कर सकते। तो अगर आवाज वगैरह बराबर आ रही है तो बताइए, वरना हम फिर आगे सही करेंगे। तो अभी ये जो है प्रोग्राम गालिबन फिर शुरू हो गया है, आगे हम आगे बात बढ़ाते हुए और अगली इबारत लेते हैं। ये बरज़ख़ के अजाब से मुतालिक एक मसला है, हाँ बरज़ख़ के अजाब से मुतालिक एक सवाल है, और वो सवाल ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में नींद को मौत की बहन कहा, नौम अखुल मौत या अखुल मौत, बाज़ रवायतों में अखुल मौत है। उस रवायत का तस्करा मैं आगे कर रहा हूँ और स्क्रीन पर मैंने हदीस रखी है, देखिए उस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फल हदीस रवाहु अत-तबरानी, उस हदीस को इमाम तबरानी ने रवायत किया है, और सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अन्नौम अखुल मौत या अख्तुल मौत, मौत नींद को मौत की बहन क्यों करार दिया गया, इसको हम इंशाल्लाह बहुत वजाहत के साथ समझेंगे 10 मिनट के अंदर, और इसके बारे में मैंने एक मजमून भी इसमें शामिल किया है इसकी वजाहत के लिए कुछ आयतों की रोशनी में। अल हदीस रवाहु तबरानी عن جابر بن عبد الله سئل نبي الله فقيل يا رسول الله أينام أهل الجنة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم أهل الموت وأهل الجنة لا ينامون। यह हदीस बड़ी वाज़ह है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, वो बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल क्या जन्नती सोएंगे, क्या जन्नतियों को जन्नत में नींद आएगी? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में कहा, नींद ये मौत की बहन है या मौत का भाई है, अखुल मौत या अख्तुल मौत, अल्फाज इस तरह से हैं, तो नींद ये मौत का भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया। अब आप गौर कीजिए कि सवाल क्या किया गया अल्लाह के पैगंबर से, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब क्या दिया? सवाल ये किया गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या जन्नतियों को नींद, जन्नती जन्नत के अंदर सोएंगे? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब क्या दिया कि नींद ये मौत की बहन है और जन्नतियों को जन्नत में मौत नहीं आएगी। जब मौत नहीं आएगी तो नींद भी नहीं आएगी, जब मौत नहीं आएगी तो नींद भी नहीं आएगी, क्योंकि नींद ये मौत की बहन है, नींद ये मौत की बहन है, जब असल नहीं तो उसकी बहन भी नहीं रहेगी, यानी जब मौत नहीं रहेगी तो नींद भी नहीं रहेगी, क्योंकि नींद को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत की बहन करार दिया और आगे फरमाया, वा अहलुल जन्नति ला यनामून, और जन्नत वाले नहीं सोएंगे, इसलिए कि जन्नत में थकान नहीं होगी, सुस्ती नहीं होगी, जन्नत में किसी को जो है बहुत ज्यादा काहली लाहित नहीं होगी, जन्नत में आराम ही आराम, चैन ही चैन, हमेशा चापो चौबंद, खुश व खुर्रम, हमेशा तंदुरुस्त, हमेशा जवान रहेंगे, कभी बूढ़े नहीं होंगे, हमेशा तंदुरुस्त रहेंगे, कभी जो है उनको बीमारी लाहित नहीं होगी, हमेशा खुश रहेंगे, कभी रंजो आलम उनको महसूस नहीं होगा। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि नींद ये मौत की बहन है, नींद और मौत में बड़ी मवासिलत है। आप इसको समझ जाएंगे तो इंशाल्लाह बरज़ख का अज़ाब आपके जहन में बैठ जाएगा और महसूस करेंगे कि हाँ, अभी हम जैसे सोने के टाइम बहुत सारी चीजों को देखते हैं, सुनते हैं और डर जाते हैं, ऐसे मरने के बाद और गंभीर मामला होगा। मरने के बाद तो हकीकी अज़ाब हो जाएगा, सोने में तो ख्वाब की शक्ल में कोई भी चीज महसूस करते हैं, लेकिन जब मर जाएंगे तो हकीकत में हम बरज़ख की जिंदगी में चले जाएंगे और वहां जो तकलीफ होगी उससे हम निकल नहीं पाएंगे। मिसाल के तौर से एक आदमी सो रहा होता है, सोते सोते देखता है एक्सीडेंट हो रहा है, या तो सोते सोते देखता है मैं किसी दरिया के किनारे बैठा हूँ, अचानक समंदर की लहरें आ गई, मैं बह रहा हूँ और मैं अभी तभी मैं डूब जाऊंगा। वो इस परेशानी में होता है कि अचानक उसको कोई जगा देता है, उसकी नींद खुल जाती है, और जब नींद खुल जाती है तो वो सुकून महसूस करता, अल्लाह तेरा हुक्म, तेरा तो है बहुत बड़ा एहसान है कि तूने मुझे डूबने से बचा लिया, वरना तो मैं ख्वाब देख रहा था कि बहुत ज्यादा जो है जो समंदर के किनारे बैठा हुआ और पानी का बहाव आया और मैं वहां से भाग नहीं पाया और उसकी
की लहरों में मैं डूबने लगा और मेरे साथी और बच्चे सब मुझसे अलग हो गए, चले गए। तो बहरहाल ये जो है इस तरह की तकलीफ ख्वाब में अगर महसूस होती है तो ख्वाब कट जाता है, ख्वाब का कनेक्शन जो है खत्म हो जाता है जिसम से रूह से, तो इंसान सुकून महसूस करता है और अल्लाह का शुक्र अदा करता है कि हाँ मैं अब जिंदा जाग गया, बेदार हो गया और मेरी तकलीफ खत्म हो गई। लेकिन वो जो बरज़खी जिंदगी शुरू हो जाएगी ना, बरज़खी जिंदगी शुरू हो जाएगी, वहां अगर तकलीफ शुरू हो गई तो आप उस बरज़ख से भाग नहीं पाएंगे। जैसे आप नींद से जब आजाद हो जाते हैं तो आपकी तकलीफ खत्म हो जाती है, तो आपको वहां नींद नहीं आएगी, मौत ही आ जाएगी। वो नींद इतनी लंबी होगी कि कयामत तक उसको कोई खत्म नहीं कर पाएगा। अब अगर उस ख्वाब उस जो है बरज़ख में आपको सवाब और सुकून मिल रहा है और वहां पे नेमतों में अल्लाह ताला आपको सुला रहा है तो आपकी नींद को कोई डिस्टर्ब नहीं कर पाएगा, कयामत तक आप सोते रह जाएंगे। जैसे कहा गया कि सो जाओ उस नई नवेले दुल्हन की तरह जिसको उसका सबसे महबूब रिश्तेदार जगाता है, यानी शौहर जगाता है। तो इसी तरह से बरज़ख में अगर अजाब हो गया तो हम उससे भाग नहीं पाएंगे। अल्लाह हमको अजाब बरज़ख से बचाए, कयामत के अजाब से बचाए, कब्र के अजाब से बचाए। तो नींद और मौत में बड़ी मुमासलत है। इंसान सोता है, पता नहीं वो अपनी ख्वाबगाह से बेदार होगा या नहीं। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सोने का जो अमल है उससे पहले जो दुआ सिखाई है उसमें सोने को जो है मौत से ताबीर किया है। ऐसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, आप सबको याद होगी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। छोटे बच्चों को भी याद होती है, मेरा बच्चा भी पढ़ता है, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। ए अल्लाह मैं तेरे ही नाम से मरता हूँ और तेरे नाम से जिंदा होता हूँ। तो यह अमूतों का लज्बा कायदा है, यानी चूंकि ये नींद ये मौत की बहन है इसलिए सोने को नींद को मौत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताबीर किया, और जब इंसान बेदार होता है तो उसको जिंदगी से ताबीर किया। तो इंसान जब सोता है ना तो सोने से पहले ये दुआ पढ़ता है, अल्लाह मालूम नहीं दोबारा मैं बेदार होऊंगा कि नहीं, अल्लाह अगर मैं मरता हूँ, अगर मेरी जिंदगी खत्म हो रही है तो मैं तेरे नाम से मर रहा हूँ। और सुबह में जब उठता है तो कहता है अल्लाह मैं तेरे नाम से जिंदा हो रहा हूँ, तेरे नाम से बेदार हो रहा हूँ। और इसी तरह सोने के बाद जब दुआ पढ़ते हैं तो कौन सी दुआ पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, सोकर उठते हैं तो कौन सी दुआ पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। सब तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने हमको मरने के बाद दोबारा जिंदा किया, यानी सोने के बाद बेदार किया और उसी की तरफ जमा होना है कयामत के दिन, पलट कर जाना, वहीं पर जमा होना है। तो इंसान सोता है, पता नहीं कि वो अपनी ख्वाबगाह से बेदार होगा या नहीं, क्योंकि हर दिन के बाद रात आती है और कुछ सोने वाले अल्लाह के हुक्म से अबदी नींद की आगोश में पहुंच जाने की वजह से हमेशा हमेशा सोते रह जाते हैं। कितने लोग ऐसे हैं दुनिया में जो सुबह के जो ऐशा की नमाज पढ़ करके सोए, फज्र की नमाज के वक्त दरवाजा नहीं खुला, दो घंटे के बाद चार घंटे के बाद दरवाजा नहीं खुला, दस्तक दी गई दरवाजा नहीं खुला, आवाज लगाई गई दरवाजा नहीं खुला, कॉल किया गया फोन नहीं उठाया, दरवाजा तोड़कर देखा गया तो उनकी वफात हो गई है। रात में सोए और वो ऐसा सोना हुआ कि वो नींद ने उनको मौत तक पहुंचा दिया और उसकी रूह को मुकम्मल तौर से अल्लाह ने निकाल लिया। इसको एक और मिसाल से समझिए, एक बिल्कुल दुनियावी मिसाल और एक कम से कम पढ़ा लिखा छोटा बच्चा भी समझ जाएगा। जैसे बचपन में हम लोग बहुत सारे लोग बकरियां चराए होंगे, तो बकरियां चराने के लिए जाते थे तो क्या करते थे, एक बहुत बड़ी रस्सी उसमें लगाते थे, बहुत बड़ी रस्सी उसको उसके गले में बांध देते थे और उस रस्सी के किनारे बिल्कुल एक लकड़ी या खूंटी लोहे की या लकड़ी की कोई चीज उसमें गाड़ देते थे जमीन के अंदर और उससे रस्सी को बांध दिया करते थे और बकरी को आजाद कर देते थे। वो जितनी बड़ी रस्सी होती थी ना उतनी तेजी के साथ उतनी रस्सी को खींचते उतनी दूर तक, जितनी लंबी रस्सी होती दूर तक वो बकरी जाकर के चरती थी, इधर से उधर, उधर से उधर, उधर से उधर। और जब हम बाद में वापस आते अपनी बकरी को लेने के लिए तो उसी खूंटी के पास पहुंच जाते और उसी रस्सी से बकरी को खींचते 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 अपने पास ले आते। तो अगर इंसान समझना चाहता है इसी मिसाल के जरिए, तो इसकी मिसाल ऐसी मिसाल की तरफ से, अगर कोई शख्स सोया तो गोया कि वो सो रहा है और उसकी रूह को उसके जिस्म से बांध दिया गया, उसकी रूह को ढील दे दिया गया। जिस्म से रूह को कनेक्शन मजबूत है लेकिन रूह को छोड़ दिया गया, वो घूम रही है, इधर उधर जा रही आ रही है, तो ये ख्वाब की शक्ल है, ख्वाब की दुनिया में चली गई वो। फिर वापस जब उसकी नींद खुलती है तो फिर वो रस्सी अपनी खूंटी पर आ जाती है और इंसान बेदार हो जाता है। लेकिन अगर कोई इंसान की मौत नींद में लिखी है तो गोया कि कोई आदमी बकरी लेकर गया और बकरी को जमीन के अंदर बांध दिया, खूंटी गाड़ करके रस्सी बांध दिया और वो बकरी इतनी तेजी के साथ उसने दौड़ मारी
या इतनी तेजी के साथ झटका मारा कि वो खूंटी वोटी लेकर के सब निकल कर भाग गई। जाहिर सी बात, अब निकल कर भाग गई, उसकी रस्सी खुल गई, खूंटी से निकल गई रस्सी और वो आजाद हो गई, तो आप उसको तलाश नहीं कर पाएंगे। तो गया कि वो गया मौत से उसको ताबीर किया गया कि इंसान सो रहा है और उसकी रूह का कनेक्शन जिस्म से मुकम्मल कट गया तो इंसान मर गया, अगर कनेक्शन बाकी है और वापस लौट आया तो इंसान जिंदा है। किसी को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर बयान किया है। तो बहुत सारे लोग हैं कि वो लोग सोते हैं और सोने के टाइम उनकी रूह को अल्लाह मुकम्मल कब्ज कर लेता है, फिर दोबारा वो उठते ही नहीं, वो फिर दुनिया से चले जाते हैं। जिनकी अबदी नींद यानी मौत का वक्त नहीं आया होता है, वो दोबारा नींद से बेदार होकर जिंदगी के मोहलत अमल पाते हैं। हर सोने वाला इस बात पर कादिर नहीं है कि दोबारा अपनी ख्वाबगाह से बेदार उठ सके हो सके। जिस मिसाल के तौर पर हम ख्वाब देखते हैं परेशान होते हैं, तो अगर अल्लाह ताला चाहे तो उसी ख्वाब के जरिए हमें और डीप में उतार दे और हम दोबारा जिंदा ना हो पाए और दोबारा हम बेदार ना हो पाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है रूह से मुतालिक, सूरह ज़ुमर आयत नंबर 42, अल्लाह यतवफ्फल अनफुसा हीन मौतिहा والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون। अल्लाह ही वो जात है कि रूहों को उनकी मौत के वक्त कब्ज कर लेता है। बहुत सारे लोग सोते हैं रात में और सोते ही रह जाते हैं, दोबारा उठ नहीं पाते। ये वो लोग होते हैं जिनकी मौत का वक्त रात में सोते हुए आ जाता है, वो दुनिया से चले जाते, और जिनकी मौत का वक्त अभी नहीं आया, अभी उनकी जिंदगी बाकी है, उनकी नींद के वक्त फिर जिन पर मौत का हुक्म लग चुका है तो उन्हें रोक लेता है, और दूसरी रूहों को जिनकी मौत का वक्त अभी नहीं आया, दोबारा सुबह के वक्त अल्लाह ताला उनकी रूहों को वापस छोड़ देता है, एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए छोड़ देता है। गौर और फिक्र करने वालों के लिए इसमें यकीनन बहुत सारी निशानियां। तो ये बात अगर आप लोगों को समझ में आ रही तो आप बताइए कि ये मौत को नींद की बहन करार दिया गया, और अल्लाह ताला हर शख्स जब सोता है तो अगर किसी की मौत रात के वक्त लिखी है तो सोते सोते इंसान वो मौत में चला जाता है, फिर वापस नहीं आता, और अगर किसी की मौत रात के वक्त नहीं लिखी, उसकी जिंदगी बाकी है, तो फिर नींद से वो बेदार हो जाता है। यानी सोने के टाइम एक जो है अचंभा और एक खौफ और एक खतरा हर इंसान को महसूस होना चाहिए कि आज हम सो रहे हैं, सुबह में बेदार होंगे कब, जब जिंदगी बाकी होगी तब, और अगर जिंदगी बाकी नहीं है तो हम बेदार नहीं होंगे, फिर ऐसे ही दुनिया से चले जाएंगे। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा रात में सो तो सैयदुल इस्तिगफार पढ़ के सोया करो, रात में सो तो माफी मांग के सोया करो, रात में सो तो सबको माफ कर दिया करो, दिल में किसी के लिए बुग्ज़ और कीना ना रखो, या इसी तरह से रात में सोते वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हुए सो अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। और इसीलिए फानी बदायूनी रहमतुल्लाह ने जिंदगी और मौत के मसले को अपने अशआर में बयान किया है। वो कहते हैं हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मय्यित फानी। नफस सांस को कहते हैं, नफस किसको कहते हैं, सांस को। हर नफस ये सांस जो आ रही है ना, एक मरतबा आपने सांस लिया ये गोया आपकी एक जिंदगी चली गई, दूसरी सांस लिया आपकी दूसरी जिंदगी चली गई। तो कहते हैं कि हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मय्यित फानी, जिंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का। एक सांस आई चली गई, दूसरी सांस मिल गई तो गया दूसरी जिंदगी है। यानी शायर ने उसमें अपने शेर के अंदर हर सांस को जिंदगी से ताबीर किया है। अगर सांस चल रही है तो गया कि जिंदगी का सिलसिला जारी है, अगर सांस रुक गई तो इंसान दुनिया से चला जाता। कितनी बेहतरीन बात की है, इससे अल्लाह के शुक्र का जज्बा पैदा होता है कि हमारी सांस अगर जारी है, बाकी है, और हमारी सांस में कोई दुश्वारी नहीं है, दिल में कोई तकलीफ नहीं है और उलझन नहीं है, और हम बराबर आसानी से अपने सांस ले रहे हैं, सांस आ रही है जा रही है, हमारा दिल काम कर रहा है, दिमाग काम कर रहा है, तो गोया कि हम जिंदगी हमको मिली हुई है, हम जिंदा हैं। और ये जब जिस दिन सांस बंद हो जाती है इंसान मर जाता है। खुदकुशी में क्या करता है इंसान, बहुत सारे लोग खुदकुशियां करते हैं, वो बहुत फांसी के फंदे पर लटक जाते हैं या अपने गले को बांध लेते हैं, जिससे उनकी जिंदगी की जो सांस का सिलसिला है ना, सांस का डोरा टूट जाता है, और जब सांस का डोरा टूट जाता है तो दम घुट करके इंसान मर जाता है। या इसी तरह से जो डूबता है इंसान पानी में डूब कर मरता है, उसकी भी इतनी बड़ी जो है बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अगर जानबूझ करके नहीं डूब रहा है, ऐसे ही डूब गया, नहाते गया, नहाने गया था, तो उसको शहादत की मौत से ताबीर किया है। तो डूबने के टाइम में भी इंसान को बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि इंसान जमीन के जो है नहाते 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 उसके जिस्म में बॉडी में पानी भर जाता है, फिर वो नीचे से ऊपर नहीं आ पाता, उसकी नाक में पानी भरने की वजह से सांस का सिलसिला बंद हो जाता है, फिर धीमे धीमे उसकी वफात हो जाती है। तो ये मामला है जिंदगी का, और ये मौत के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि नींद जो है ये मौत की बहन है, इसलिए जब भी आदमी सोए चाहे दिन में या रात में और खासतौर से दिन के वक्त, तो अल्लाह ताला से दुआ करके सोए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन
तो हमें ईमान की मौत नसीब फरमा, अगर हमारी मौत लिखी है तो हमें ईमान के साथ दुनिया से ले जा। अगर नींद में मौत आए तो इंसान कलिमा नहीं पढ़ सकता, तो क्या वो अच्छी आसान आसान मौत है? देखिए सवाल किया है सना समीर, बहरहाल किसी ने सवाल किया है, उसका सवाल का खुलासा ये है कि अगर नींद में मौत आ जाए तो इंसान कलमा नहीं पढ़ सकता। जाहिर सी बात है, अगर नींद की हालत में किसी की मौत हो गई तो वो कलमा नहीं पढ़ सकता, लेकिन अगर वो सोने से पहले कलमा पढ़कर सोया है, सोने से पहले सैयदुल इस्तिगफार पढ़कर सोया है, तो उसकी मौत फितरत और ईमान पर मानी जाएगी। आपने हदीस सुनी है ना, اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت واعوذ بك من شر ما صنعت وابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई आदमी रात के वक्त इसको पढ़ता है और उसी रात उसकी वफात हो जाती है, शाम के वक्त पढ़ता है, तो उसकी वह मौत जो है ईमान पर मानी जाएगी। तो ये बिल्कुल मशहूर सी जो है हदीस है और बहुत प्यारी दुआ है, सैयदुल इस्तिगफार है। तो मरने के टाइम कलमा पढ़ करके सोना चाहिए, इस्तगफार पढ़कर सोना चाहिए, दुरूद पढ़कर सोना चाहिए, लोगों के बुग्ज़ और कीना को खत्म करके सोना चाहिए। अगर ये सब करके आप सोएंगे, दुआ पढ़ करके सोएंगे, कलमा पढ़कर सोएंगे, उसी हालत में अगर आप मर जाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी मौत मानी जाएगी कि ईमान पर हुई और गोया आपने मौत से पहले कलमा पढ़ लिया, क्योंकि आपने सोने से पहले कलमा पढ़ा तो गोया आपने मौत से पहले कलमा पढ़ा, अगर उसी नींद में आपको मौत आ गई तो। तो सोने से पहले हमें मोबाइल वगैरह देखते हुए या सीरियल देखते हुए या फिल्मी गाने या इस तरह से बेहयाई के मनाज़िर देखते हुए नहीं सोना चाहिए, क्योंकि इंसान की जो मौत है ना, अगर इसी नींद में आ गई तो फिर गोया कि जो अमल करते हुए वो सोया है ना, उसी अमल पर उसकी वफात हो जाएगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया युबअसु कुल्लु अब्दिन अला मा मात अलैह, सही मुस्लिम की रवायत है कि हर शख्स को कयामत के दिन उसी अमल पर उठाया जाएगा जिस पर उसकी मौत हुई है। जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक शख्स हज के दौरान तलबिया पढ़ते हुए मर गया, हज के दौरान तलबिया पढ़ते हुए मर गया, अपने घोड़े से गिरा मर गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको जो है उसी अहराम में उसको कफन दे दो और उसको जो है दूसरा कपड़ा मत पहनाओ, क्योंकि कयामत के दिन वो तलबिया पुकारता हुआ उठेगा, तलबिया पुकारता हुआ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहता उठेगा, उठेगा तो वही तलबिया पुकारेगा। तो अगर आदमी गुनाह करते हुए दुनिया से जाता है तो गुनाह करते हुए उठेगा, नेकी करते हुए सजदा करते हुए दुनिया से जाता है तो सजदे की हालत में उठेगा। तो जिस हालत में हम मरेंगे उसी हालत में अल्लाह तआला उठाएगा, लेकिन उसके लिए शर्त है कि हमारा अमल दुरुस्त हो और हमारी नीयत सही हो और हमारा ईमान अच्छा हो और हम गुनाहों से अपने आप को पाक और साफ रखें। तो ये आयत का तर्जमा मैंने आप लोगों के लिए पढ़ा, और उसके बाद रूह का कब्ज कर लेना और नींद की हालत के बावजूद उनकी रूहों को नींद में कब्ज के बगैर दोबारा वापस भेज देना, ये सब अल्लाह ताला की पनाह में बेपनाह कुदरत में है। रात के हिस्से में सो जाना भी गोया कि मौत से बड़ी मुशाबहत रखता है। फर्क ये है कि नींद की हालत में रूह की सलाहियतों को बड़ी हद तक वक्ती और आरजी तौर पर सलब कर दिया जाता है। जब इंसान सोता है ना तो नींद की हालत में रूह की सलाहियत को एक तरह से अल्लाह ताला सल्व कर लेता है। इंसान सोता है ना तो लग रहा है बेहोश हो गया, जैसे इंसान मर जाता है ना तो उसको होश नहीं होता। ऐसे बहुत सारे लोग जब सोते हैं तो सोने के टाइम में वो बिल्कुल बेहिश हो जाते हैं। कुछ लोगों को तो ऐसे आप हाथ तेज करोगे, थोड़ा सा उनके ऊपर पानी डाल दोगे या थोड़ा तेज आवाज से चिल्लाओगे तो वो जाग जाएंगे, और कुछ लोगों की नींद इतनी ज्यादा बेहोशी वाली, इतनी ज्यादा बेहोशी और गहरी नींद होती है कि उनके सामने कुछ भी आप करो, उनके जिस्म को उठाकर इधर उधर ले जाओ, कहीं भी उनको फेंक दो, लेकिन उनको एहसास नहीं होता, वो बहुत ही गहरी और खतरनाक नींद होती है। तो वही कहते हैं कि रात के हिस्से में सो जाना भी गोया मौत से बड़ी मुशाबहत रखता है। फर्क यह है कि नींद की हालत में रूह की सलाहियतों को बड़ी हद तक वक्ती तौर और आरजी तौर पर सल्व कर लिया जाता है, जिसकी वजह बदनी महसूसात और इरादा और इख्तियार का ताल्लुक रूह से कमजोर पड़ जाता है, इसलिए जिंदगी के बाद एहसासात से वो महरूम हो जाता है। अलबत्ता निजाम तनफ्फुस नींद की हालत में बहाल रहता है, जिसकी वजह से बदनी ताल्लुक बातनी तौर पर रूह से कायम रहता है, जो जिंदगी की अलामत है। नींद की हालत से जब इंसानी रूह बदन की तरफ लौटाई जाती है तो पलक झपकने की देर नहीं लगती, जैसे रूह लौटाई जाती है फौरन इंसान की आंख खुल जाती है और वो बैठ जाता है उठ करके। ये मरहला तय वक्त होते हुए टाइम नहीं लगता, जबकि मौत की हालत में सलाहियतें पूरी तौर से हमेशा के लिए सल्व कर ली जाती है। इससे मुतालिक एक आयत का तर्जुमा हम पढ़ के बात खत्म करते हैं। सूरह अनाम की आयत नंबर 60-61 है, अल्लाह फरमाता है वो हुवल लजी तौफाकुम बिललैल व यअलम मा जरहतुम बिन्नहार सुम्मा यबअसुकुम फीही लियुक्दा अजलुम मुसम्मा सुम्मा इलैहि मरजुकुम सुम्मा युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून व हुवल काहिरु फौका इबादि व युरसिलु अलैकुम हफ़ज़ा हत्ता इज़ा जाअ अहदकुमुल मौत तवफ्फतुहु रुसुलना व हुम ला युफ़र्रितून सुम्मा रुद्दु इलल्लाहि मौलाहुमुल हक़ व हुवा अला लहुल हुक्मु व हुवा असरुल हासिबीन। और वो ज़ात ही वो है, और वही वो ज़ात है जो रात में तुम्हारी रूह को कब्ज़ कर लेता है, और जो कुछ तुम दिन में करते हो उसको जानता है,
फिर तुमको नींद से बेदार कर देता है ताकि जिंदगी की मुकर्रर घड़ियां पूरी की जाएं, फिर तुमको उसी की तरफ लौट कर जाना है, वही तुमको बताएगा जो कुछ तुम दुनिया में किया करते थे, वही अपने बंदों पर बरतर और गालिब है, तुम पर हिफाजत करने वाले फरिश्तों को भेजता है जो तुम्हारे आमाल की हिफाजत करते हैं, लिखते हैं या तुमको मुसीबतों से आफतों से बचाते हैं, यहाँ तक कि तुम में से किसी की मौत का वक्त आ पहुंचता है तो उसकी रूह हमारे भेजे हुए फरिश्ते कब्ज कर लेते हैं और वो जरा भी कोताही नहीं करते। इस आयत में नींद को मौत से मुशाबे बताया गया है, फर्क यह है कि नींद छोटी मौत की हम माना है तो मौत हकीकी मौत माने में है होने की वजह से बड़ी मौत से ताबीर की जाती है। रात सोते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारी दुआएं पढ़ते थे, उसमें भी उस नींद को मौत से ताबीर किया है। आज का दर्स हम इंशाल्लाह यहीं पर बंद करते हैं, इंशाल्लाह अगले दर्स में इस मौत नींद की बहन है इस पर हम और मजीद बहस करेंगे और कोशिश करेंगे कि बात हमारी समझ में आ जाए। अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों को सही मानों में अपनी आखरत को, बरज़ख को और इसी तरह से अपने आमाल को और उनकी अच्छाई और बुराई को समझने की और उनकी इस्लाह की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल आलमीन आज के इस दर्स में हमने बरज़ख से मुतालिक जो चीज़ें पढ़ी हैं, उसके अजाब से मुतालिक, उसके सवाब से मुतालिक या बरज़खी ज़िंदगी के एहसास से मुतालिक, अल्लाह हमें अपनी ज़िंदगी में उन पर मजबूती के साथ ईमान लाने की तौफीक अदा फरमा। अल्लाह ये बरज़खी ज़िंदगी है, बरज़खी ज़िंदगी का ताल्लुक़ गैब से है और अल्लाह गैब पर ईमान रखने वाले तेरे सच्चे बंदे होते हैं, अल्लाह हमको भी अपने सच्चे बंदों में शामिल फरमा ले। गैबियात की जितनी बातें कुरान में बयान की गई हैं, हदीस के अंदर बयान की गई हैं, तमाम बातों को हमें दिल की गहराइयों से कबूल करने की तौफीक अदा फरमा, क्योंकि इन्हीं गैबियात पर ईमान लाने वाले ही अल्लाह के मोमिन बंदे होते हैं और यही लोग अल्लाह से डरते हैं, वरना बहुत सारे लोग आखरत का इनकार करते, कयामत का इनकार करते, अज़ाब क़ब्र का इनकार करते, ये सारे के सारे मुनकिरीन बदअमल हो जाते, बेअमल और बेहयाई की जिंदगी गुजारते। अल्लाह हमारे अकीदे आखरत को और ईमान बिलगैब को मजबूत कर दे और सही मानों में हमें इस किताब को मुकम्मल तौर से समझने और पढ़ने की तौफीक अदा फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।